हाय गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज का व्लॉग हम नीचे से स्टार्ट कर रहे हैं, चलते हुए इधर जा रहे हैं हम ऑफिस के लिए स्टेशन। तो चाय नाश्ता हो गया था, घर पे सब सो रहे थे, इसके लिए आज नीचे से ही स्टार्ट कर रहे हैं। आज है फ्राइडे, तो फ्राइडे और सैटरडे को हमारा ये होता है, फॉर्मल नहीं पहनना रहता है, कैजुअल कुछ भी आप पहन सकते हो, ऐसा होता है। तो आज है, देखिए हम हो गए हैं रेडी, तो अभी चलते हैं। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब भी करते जाइए, ताकि हमको मोटिवेशन मिले और अच्छे से हम काम कर पाए और एनर्जी से काम कर पाए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो जाते हैं जल्दी से और ट्रेन पकड़ते हैं। और हमारा 1 लाख सब्सक्राइबर का टारगेट है, तो जल्दी से सब्सक्राइब करवाओ सबको। और 1 लाख सब्सक्राइबर का टारगेट हम पूरा करेंगे, ये साल का पूरा टारगेट है। तो देखते हैं हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर होते हैं कि नहीं होते। तो चलिए अभी पहुंच गए, फटाफट जाते हैं उसका। हम भूल गए हैं हमारा ब्लूटूथ, तो हम जा रहे हैं वापस घर की तरफ। ब्लूटूथ भूल गए हैं, लेट हो जाएगा, ट्रेन हो जाएगी आज, तो छूट जाएगी हमारी ट्रेन आज। तो उसके बाद है 9:30 की ट्रेन है, वो पकड़ लेंगे 5 मिनट, उसके बाद पहुंचाती है। जो हम ट्रेन पकड़ते हैं उसके बाद हमको पहुंचाती है। हमको नीचे ही आ रही है सीधा, तो उससे लेते हैं ब्लूटूथ। चलिए पहुंच गए, वैसे भाग भाग के आ गए। ट्रेन छूटेगा ना, नहीं वैसे 9 की 9 ही हो रहा है, तो पहुंच जाएंगे। वैसे तो अभी ये ट्रेन भी गया नहीं है, ये ट्रेन जाता है उसके बाद ही उस प्लेटफॉर्म पे आता है ट्रेन। ओ भाई गजब हो गया आज तो। चलो जल्दी से जाता हूँ फटाफट। वैसे ये ट्रेन जो है खड़ी है, उसका टाइम 9 बजे का है, बट अभी तक स्टेशन से निकला नहीं है। ट्रेन लेट है शायद से सब। उस साइड भी 9:04 का ट्रेन अभी आ रहा है प्लेटफॉर्म पे। तो अच्छा है कि ट्रेन सब लेट चल रही है इधर। सांसें खुल रही है, अभी फटाफट भाग भाग के आएगा। ओ भाई चलो चलो, पूरी ट्रेन एकदम पैक हो गई है, अभी तक गई नहीं। 9:04 हो गया। चलते हैं हम 3 नंबर पे जाते हैं फटाफट से। 1 नंबर प्लेटफॉर्म तो पूरा पार हुआ है, अभी जाएंगे 3 नंबर पे। तो चलिए चलते हैं, शांति से ही जाएंगे, क्योंकि ट्रेन अभी तक आई नहीं है, उधर लेट ही चल रही है ट्रेन। चलते हैं आराम से। ये देखिए हमारा ट्रेन अभी आ रहा है, हम पहुंच गए हैं ट्रेन नंबर पे, अभी आ रहा है। 9:06 हो गए। लेट चल रहा है ट्रेन अभी, मुंबई में सब जगह पे लेट है। सामने भी नहीं आया है, उसका यही टाइम था सेम। बहुत ही भीड़ है उधर। चलते हैं हम भी, हमको तो खड़ा रहने को ही मिलेगा, क्योंकि हमारा मीरा रोड है, तो फिर उतरने को नहीं मिलता है। तो चलिए अभी चलते हैं।
गाड़ी भी लेट है, हाँ लेट है, बहुत लेट है, फुल रश है, एक ट्रेन 10 मिनट 15 मिनट लेट है। कॉपी रोड होती भाई क्या गर्मी था आज तो मतलब 2 ट्रेनों का साउंड एक ही ट्रेन में चल रहा है। इसके पीछे वाली ट्रेन लेट है तो क्राउड इतना गंदा है ना, दब गया तो। और आ गए हैं मंदिर, दर्शन हो गया है। अभी चलते हैं, अपनी रिक्शा पकड़ते हैं ऑफिस के लिए और जाते हैं ऑफिस, फटाफट चलते हैं ऑफिस। ज़बरदस्त भीड़ था आज तो चलिए अभी रिक्शा पकड़ के जाते हैं ऑफिस फटाफट। और फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं पेंड करता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और हमारा 1 लाख सब्सक्राइबर का टारगेट है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए वीडियो को, ताकि और लोगों तक भी हमारा वीडियो पहुँच सके। बाय बाय, गुड नाइट।